क्या तुमने सोचा कुछ लोग सोते समय खर्राटा क्यों लेते हैं? आइए इसे 3D वीडियो से समझते हैं। देखो, जब हम नॉर्मली सांस लेते हैं तो हवा हमारी नाक या मुंह से होते हुए गले तक जाती है और फिर ब्रीथ पाइप से होते हुए छाती तक जाती है। पर जब हम सोते हैं तब हमारा मसल रिलैक्स हो जाते हैं। इसी वजह से जहाँ से हवा जाती है वह जगह सिकुड़ जाएगी। अब होगा यह कि जब हवा अंदर आएगी तो वह जगह कम होने की वजह से वहाँ प्रेशर बनेगी और प्रेशर के वजह से यह रिलैक्स मसल बजने लगती है। ऐसे ही जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।